हवा खराब में सांस लेने की वजह से एलर्जी और अस्थमा की परेशानी तो ट्रिगर होती ही है। खास तौर पर जो एस्थमेटिक हैं, जो एलर्जिक हैं, वो इस मौसम में क्या करें? मैंने बहुत सारे बच्चों को भी देखा है जो इस मौसम में शाम की तरफ, जब मैं नीचे पार्क में सोसाइटी के ही घूमने जाती हूँ, बहुत खांसरे होते हैं बच्चे। कर रही यहाँ पर है प्योर सपना, लेकिन उष्टासन ऐसे तो सब कर लिया, इतना भी ना हो तो इतना तो ज़रूर करें। चलो एक बार घुटने पर उठो, हल्का सा थोड़े पीछे झुकने की कोशिश करो। इन बेटियों ने तो अपना सिर पीछे एड़ियों पर ही रख दिया है, ये तो अभ्यास के द्वारा होगा। इतना तो करें, थोड़ा थोड़ा आगे पीछे बॉडी को बेंडिंग किया करें, फॉरवर्ड बैकवर्ड बेंडिंग से। लॉन्ग हार्ट, सामने का हिस्सा पीछे झुकने से ऐसे, और पीछे का भी हिस्सा ऐसे पीछे झुकने से। फॉरवर्ड बेंडिंग, बैकवर्ड बेंडिंग, इससे आगे पीछे का हिस्सा बड़ा अच्छा हो जाता है। पीछे झुके, आगे थोड़ा ऐसे झुको। ये शशकासन, ये फॉरवर्ड और बैकवर्ड बेंडिंग बड़ा ज़बरदस्त है। और बैठ के फिर गोमुखासन स्ट्रेचिंग, ये लंग के लिए, हार्ट के लिए, ब्रेन के लिए, स्ट्रक्चरल बैलेंस के लिए। चलो अब ऐसे करो, हमारा स्ट्रक्चर, कैरेक्टर, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर सब कुछ एकदम बैलेंस रहेगा। अभी एक बैंक वाला भाई आया, बोले बाबा जी जो है बीपी शुगर सब हो गया। मैंने कहा बाहर का बैंक का बैलेंस तो तेरा ठीक होगा, भीतर का बैंक बैलेंस भी ठीक रख। सत्य प्रकाश मिश्रा मेरे का भी तो सत्य का प्रकाश में नहीं है, सत्य के प्रकाश में जी रहा है, अंधेरे में जी रहा है। तो ये गोमुखासन कितना अच्छा है ना, रोज कर लिया करो, थोड़ा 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 हो जाएगा। किसी किसी के हाथ अभी थोड़े पूरे पहुंच नहीं पा रहे हैं, थोड़ी स्टिफनेस है, लेकिन धूप में बैठ के करना। देखो अभी सुबह सुबह की धूप अच्छी लग रही है ना, अभी नवंबर तक तो ये धूप बहुत अच्छी लगेगी। धीरे धीरे सब धूप में ऐसे बैठ के करेंगे तो पूरा अंदर से ऊर्जा मिलेगी। अप दीपो भव हो जाएंगे, आत्मदीपो भव, आत्मा बारे द्रष्टव्य श्रोतव्य मंतव्य हो जाएगा।